इस पांडा को ध्यान से देखो, क्योंकि जब ये बैम्बू को तोड़ता है तो ऐसे एक्सप्रेशन देता है कि मानो इसे बैम्बू तोड़ने में बहुत ताकत लगानी पड़ रही है, जबकि दूसरे पांडा तो बड़ी ही आसानी से बैम्बू तोड़ देते हैं। तो फिर ये ऐसा क्यों करता है? दरअसल जब ये पांडा मैंगर पैदा हुआ था तो इसकी माँ ने जीते जी इसे अनाथ बना दिया था, मेरा मतलब इसे छोड़कर चली गई, जिसके बाद इसे इंसानों ने पाला। और क्योंकि इंसान के लिए बैम्बू तोड़ना बहुत मुश्किल होता है, इसीलिए वो ऐसे एक्सप्रेशन देते थे, जिस कारण इस मासूम को लगा कि बैम्बू तोड़ते वक्त ऐसा करना कोई परंपरा होगी। और बस तब से हर बार जब ये बैम्बू तोड़ता है तो दांत निकालकर